नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर की। जैसा कि आपको पता है, हमने 22 ऐसे हेलीकॉप्टर अमेरिका से खरीदे हैं, जिनमें से 8 हेलीकॉप्टर हमें कल मिल चुके हैं और हमने इनको अपने पठानकोट एयर बेस पे लगाया है। और अगले साल हमें बाकी के बचे हुए हेलीकॉप्टर भी मिल जाएंगे, और जिसमें से हमारा प्लान जो ये है, हमने 11 हेलीकॉप्टर पाकिस्तान बॉर्डर पे और 11 चाइना के बॉर्डर पे लगाने हैं। तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करते हैं कि क्यों है ये इतना खास हेलीकॉप्टर, क्यों इतने देश, 16 से ज्यादा देश इसको इस्तेमाल करते हैं। चलिए जानते हैं दोस्तों सबसे पहले बता दूं, अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर किसी भी आर्मर्ड व्हीकल को फाड़ सकता है, डिस्ट्रॉय कर सकता है। और दोस्तों, जो आजकल के वारफेयर होते हैं उसे बोला जाता है मैनोवर वारफेयर, जिसके अंदर की शत्रु को चौंका दिया जाता है, उसे एक शॉक दे दिया जाता है। तो ऐसी भी इसके अंदर एबिलिटी है, और ये किसी भी यूएवी को भी कंट्रोल कर सकता है। इसके अलावा दोस्तों, ये हाई एल्टीट्यूड से दुश्मन के ठिकानों की पोजीशन देख सकता है, यानी उनकी तस्वीरें ले सकता है। और इसके अलावा खुद डिटेक्ट नहीं होता, यानी कि इसके अंदर स्टेल्थी फीचर भी हैं। दोस्तों, हमें जो अपाचे AH-64 मिला है, ये अपग्रेडेड और मॉडिफाइड है IAF यानी कि इंडियन एयरफोर्स की जरूरतों के हिसाब से। और दोस्तों, ये हमारे रशिया मेड Mi-25 और 35 अटैक हेलीकॉप्टर को रिप्लेस करेगा। और दोस्तों, माना जा रहा है इस हेलीकॉप्टर के आने के बाद में हमारी डेटरेंस की क्षमता जो है वो बढ़ गई है। और दोस्तों, इन हेलीकॉप्टर्स को किसी भी तरह के रेगिस्तान, जंगल और इवन पहाड़ी एरिया में भी, दुर्गम स्थानों पर भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, और ये हर जगह पर काम करने के लिए रेडी होता है। और दोस्तों, कुछ लोगों का ये भी मानना है, जो डिफेंस एक्सपर्ट है उनका कहना है, ये जस्ट केवल अटैक हेलीकॉप्टर ही नहीं है, बल्कि एक पूरा सिस्टम है। क्योंकि ये दोस्तों बहुत से ऐसे पोटेंट आर्मामेंट कैरी करता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इसके पास हेल फायर एंटी टैंक मिसाइल लगी होती है, और बहुत सारी एयर टू एयर मिसाइल भी है। इसके अलावा रॉकेट और चिन माउंटेड गन भी लगी हुई है इसके ऊपर। दोस्तों, सबसे बड़ी खासियत ये है, इसका रडार जो पिक्चर लेता है या जो इंफॉर्मेशन लेता है, हाथों हाथ ये हमारे एयर कमांड और कंट्रोल सिस्टम के साथ या किसी अन्य कॉम्बैट एसेट के साथ में शेयर कर सकता है। और इसके अंदर नाइट विजन और नाइट टारगेट करने की क्षमता भी होती है, जिसका फायदा ये है, दुश्मन अंधेरे में भी नहीं छिप सकता। और दोस्तों, ये अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर एक प्रूव्ड अटैक हेलीकॉप्टर है, क्योंकि इसे 16 से ज्यादा देश इस्तेमाल करते हैं, और बहुत से देशों ने अभी भी इसका ऑर्डर दिया हुआ है। और ये देश वही हैं जो उन्नत देश हैं, क्योंकि महंगा प्लेटफॉर्म है, इसलिए हर देश इसे इस्तेमाल नहीं कर सकता। और हमारी एक क्षमता है कि हम इसे खरीद सकते हैं, जबकि इसे पहले ही ले लिया जाना चाहिए था। और दोस्तों, इस हेलीकॉप्टर की सबसे बड़ी खासियत ये है कि इसके जितने भी सिस्टम है, जितने भी वेपन सिस्टम है, वो सारे एक सामंजस्य के साथ में काम करते हैं। इससे पायलट के लिए इसे इस्तेमाल करना बहुत ही आसान हो जाता है, और किसी भी तरह का मौसम हो, दिन हो, रात हो, ये मल्टीपल टारगेट को एक साथ में ढूंढ के उन्हें उड़ा सकता है। दोस्तों, इसके अंदर 2 इंजन लगे होते हैं, टर्बोशाफ्ट इंजन। इनकी जो एग्जॉस्ट होती है वो ऊंचाई पे होती है, जिसकी वजह से इसका IR यानी इंफ्रारेड सिग्नेचर कम हो जाता है, और ये दूसरी मिसाइल की पकड़ में कम आता है, या दूसरे के रडार में इसकी जो IR सिग्नेचर की पकड़ कम आती है। इसके अलावा दोस्तों, ये 20,000 फुट की ऊंचाई पर हाई स्पीड पे इस्तेमाल किया जा सकता है। और दोस्तों, सबसे बड़ी इसकी खासियत ये है क्रैश सर्वाइवेबिलिटी। इसका मतलब ये है कि इसके अंदर एक टेल व्हील होता है, जिसकी सहायता से ये फायदा होता है कि इसका क्रैश अगर हो रहा हो तो ये बचाव कर सकता है। और इसके जो कॉकपिट है उसको भी इस तरह से डिजाइन किया गया है कि उससे पायलट की जिंदगी को बचाया जा सके। और सबसे बड़ी खासियत ये है, इसके अंदर 2 कॉकपिट होते हैं। मान लीजिए अगर एक समय में एक कॉकपिट पे मिसाइल फायर हुई और वो बर्बाद हो गया, तो भी दूसरा पायलट इसे ऑपरेट कर सकता है। और दोस्तों, जब गल्फ वार हुआ था, यानी इराक का और अमेरिका का युद्ध हुआ था, तो ये वहां पर अपाचे ही था, जो कि फर्स्ट जनरेशन का अपाचे हेलीकॉप्टर था, और इसने इराकी रडार जो थे वो डिस्ट्रॉय कर दिए थे। और अभी जो हम ले रहे हैं, ये अपाचे गार्डियन लेवल का हेलीकॉप्टर है। तो ये किसी यूएवी को, चाहे वह किसी भी स्पीड पे जा रही हो, इवन स्लो मूविंग थ्रेट हो या फिर हाई स्पीड थ्रेट हो, उसे भी कवर कर सकता है, ट्रैक कर सकता है। इसके अलावा दोस्तों, कुछ एक कंडीशन में ये फाइटर जेट से भी लड़ाई कर सकता है। और इसे दोस्तों बैटलफील्ड एयर सपोर्ट मिशन के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है, यानी ये फॉरवर्ड लोकेशन पे भी लगाया जा सकता है किसी खास सिचुएशन के अंदर। हालांकि दोस्तों, जो हमारा मॉडिफिकेशन हुआ है इस हेलीकॉप्टर के अंदर, जो इंडियन एयरफोर्स ने करवाया है, उसके बारे में अभी कोई भी बात नहीं बताई गई है।
लेकिन इतना जरूर है कि वेपन सिस्टम और मिसाइल सिस्टम के अंदर कुछ इंप्रूवमेंट की गई हैं। और दोस्तों, जब कारगिल में हमने ऑपरेशन विजय किया था उस समय हमने मिराज 2000 फाइटर एयरक्राफ्ट लगाए थे, एक तरह से लेजर गाइडेड बॉम्ब को गिराने के लिए, या जो लेजर वेपन थे उनको गिराने के लिए। और दोस्तों, उस समय अगर हमारे पास अपाचे हेलीकॉप्टर होता तो हमारा मिशन बहुत ही आसान हो जाता, क्योंकि एक फाइटर एयरक्राफ्ट को ज्यादा एल्टीट्यूड पे काम करना पड़ता है और हेलीकॉप्टर लो एल्टीट्यूड पे भी काम कर सकता है। और दोस्तों, अंत में बताना चाहूंगा, इसका हमें सबसे ज्यादा फायदा होगा क्योंकि अभी हमें चिनूक हेलीकॉप्टर भी मिलने वाले हैं। तो ये 2 हेलीकॉप्टर हमने खरीदे हैं, उस समय में खरीदे हैं जबकि बॉर्डर पे हमने सर्जिकल स्ट्राइक भी की है और आगे भी इसकी संभावना हो सकती है। तो ऐसे में जो बॉर्डर पे टेंशन चल रही है, अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर का सही टाइम पे आ जाना बहुत ही अच्छी बात है। और इस मंथ में हमें राफेल भी मिलने वाला है। इसके अलावा हो सकता है हमें हमारी स्कॉर्पियन पनडुब्बी जो अगली आने वाली है वो भी मिल जाए इसी मंथ के एंड में। तो ये दोस्तों, हमारी तीनों सेनाओं के लिए ये मंथ काफी अच्छा जा रहा है, स्पेशली हमारी एयरफोर्स के लिए। धन्यवाद। जय हिंद।